कभी सोचा है कि चिड़िया इंसानों के द्वारा फेंके सिगरेट के टुकड़े को क्यों चुनती है? सिगरेट फूंकने के लिए नहीं। दरअसल चिड़िया जहां भी किसी आदमी को सिगरेट पीते देखती है, चिड़िया उसे आदमी के सिगरेट के टुकड़े को फेंकने का इंतजार करती है। फिर उसे उठाकर अपने घोंसले में दल देती है, क्योंकि सिगरेट में निकोटिन पाया जाता है जो किसी खेत में छिड़कने वाले दवाई कीटनाशक की तरह कम करता है। ये ऐसा इसलिए करती है कि इसके घोंसले में पैरासाइड यानी परजीवी को खत्म कर देता है और इससे चिड़िया के बच्चे सुरक्षित रहते